तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी को हमारे वीडियो में। देख सकते हैं हमें चौकाट का काम मिला है दूसरे साइड से, और एक जहाँ संतराज को हम बोले थे ठीक से तोड़ के देना, लेकिन वो ठीक से काम नहीं किया, इसीलिए हम अपना फिर से तोड़ फोड़ कर रहे हैं और अपना फर्शी बर्बाद कर रहे हैं। हमारे ठेकेदार को ये समझ नहीं आता है, इसीलिए वो ठीक से काम नहीं करवाता है संतराज से, इसलिए हम लोग फिर से तोड़ने में लगे हैं, इसको लेवल करने में।